बर्तमान बड़ खबर मारी आसुची महासुनामी समुद्र रे बुड़ीजीव 12टी सहर 12टी बड़ सहर मध्यरु ओडिशा गोटे सामिल नासार रिपोर्ट को नहीं बढ़िला आशंका। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिमा क्रिएशंस पेज तेबे याकु नहीं कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आपन माने जानि परिबे। तेबे आपन माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलग सांग साथी मानकु शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे दिनकु दिन विश्वर स्थिति रे बड़ धरणर परिवर्तन हेबार लागिछि। जलवायु पानीपाग परिवर्तन कारणरू यार प्रभाव समग्र मानव सभ्यता पर पड़िब। तेबे आगामी दिन में समग्र विश्व ध्वंसाभिमुख को चलीजिव। तेबे यहाँ मध्य एक रिपोर्ट समस्त निद हजाई देछि। आगामी किछि दशंधि मध्य भारतर एकाधिक सहर समुद्र मध्य लीन होइजिव। एही रिपोर्ट को नहीं एबे आशंका बढ़ी जाइछे। तेबे एभली एक भयंकर रिपोर्ट अमेरिका और ब्रिटेन रिसर्च रु खुलासा होइछे। आगामी दिन में भारतर मुंबई सहित किछि बड़ बड़ सहर नाम दुनिया बक्षरु गायब होइछो बोली रिपोर्ट रे कहुଯାଇଛି। अमेरिकार स्पेस एजेंसी नासा पक्षरु कहुଯାଇଛି जे आज 78 वर्ष पर अर्थात 2100 सुधा भारतर 12टी सहर पानी रे बुड़ीजिव। केवल उपकूलवर्ती अंचल नुहे बरम अन्य अंचल तबाही मचिव बोली एही रिपोर्ट रे कहुଯାଇଛି। तबे निकोट रे नासा एक सिलेबल प्रोजेक्शन टूल प्रस्तुत करिछे। एहा द्वारा समुद्र अंचल आगामी स्थिति विषय जानि हेबो। एही ऑनलाइन टूल जरिया भविष्य में आसवाक किसी वित्पात विषय जानि हेबो। एजेंसी पक्षरु इंटर गवर्नमेंटाल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज जहाँकि IPCC को एही रिपोर्ट प्रदान कर सहित समुद्र रे सहर बुड़ीजा नहीं चेतावनी दि जाइछे। गत 1988 ठारू विश्व स्तर जलवायु परिवर्तन विषय IPCC आकलन कर आसुछि। तेबे समुद्र रे बुड़ीजार आशंका थिबा सहर मानक मध्यरे पारादीप, कोच्चि, तुतुकोरन, चेन्नई, मंगलोर, मुंबई, भावनगर, कांडाला, मोरमुगाओ और खादी सहर रही। तेणु यही उपकूलवर्ती अंचल बासिंदा माने सुरक्षित स्थान को बासस्थान परिवर्तन करिवार आवश्यकता निहाती रही। तेबे अन्याय अनुति बढ़ीगला कि मालिका वचन सत हेउछे। तेबे आगुक भयंकर वित्पात आसुछे। आमको सतर्क रहिबार समय आसी जाइछे। तेबे महाप्रभु जगन्नाथ ही आमको एकमात्र रक्षा करि परिबे। तेबे आमे समस्ते एककार होई कहंतु जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।